वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ हल्का फुल्का सा स्नैक जो आप टी टाइम में बहुत इजीली तरीके से झटपट 5-10 मिनट में बना सकते हैं। खाने में क्रंची भी है और वो है ऑनियन रिंग। हाँ, ऑनियन रिंग सबकी बहुत फेवरेट होती है, मुझे भी मालूम है, मेरी भी बहुत फेवरेट है। तो मैं इसे बनाने का तरीका आपको बताती हूँ। बनाइए, खाइए, टेस्ट कीजिए और अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। सब्सक्राइब के पैसे बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। और दूसरी बात है कि लॉकडाउन में अपने हाथ को लॉक करके मत रखिए, सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइए। तो चलते हैं बनाने ऑनियन रिंग। मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ। अब इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ, रिफाइन ऑयल। अभी देखिए मैं 100 ग्राम के लगभग, थोड़ी सी कम है, मैदा ली हूँ। और साथ में हम लेते हैं 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर। मैं देखिए कॉर्नफ्लोर ली हूँ। मैं साथ में 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ, 1 चाय की चम्मच, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। और दोनों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये मैं चिल्ली फ्लेक ले रही हूँ। आपको अगर इच्छा हो तो डाल सकते हैं, अगर तीखा खाना पसंद करते तो, नहीं तो आप ब्लैक पेपर ले सकते हैं। और नमक आपके टेस्ट के अनुसार। अब इसे हम पानी की मदद से हल्की हल्की पानी देते हुए इसको एक घोल रेडी कर लेंगे। बहुत गाढ़ी भी नहीं रहना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। ऐसा होना चाहिए कि ये हमारा ओनियन में लग गए, ओनियन को पूरी तरह कवर कर ले इजली तरीके से। तो आप देख सकते हो मेरी घोल बनके तैयार है। इससे ज़्यादा पतले हम नहीं करेंगे, नहीं तो ठीक से बनेंगे नहीं। मैंने ओनियन को काट के रखा हुआ है, आप देख रहे हो कि रिंग की तरह लग रहे हैं। आप चाहे तो छोटे बच्चों का बैंगल भी समझ सकते हैं, बहुत खूबसूरत है। अब इसे इसमें डीप करते चल जाते हैं। तेल गरम हो रही तब तक हम इसे डीप कर देते हैं यहाँ। अब ऑयल पूरी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम रिंग को यहाँ इसमें ब्रेड क्रम में, रिंग को इसमें से निकाल के ये ब्रेड क्रम इस पर अच्छी तरह से लगा लेते हैं और वापस से फिर इसमें डिप करेंगे। और एक बार फिर इस तरह से लगा के अभी इन्हें हम इसी तरह और भी। ये ब्रेड का चूरा है, इसे मैंने ब्रेड को मिक्सर में पीस करके बनाई हुई हूँ। तो ये देख पूरी तरह से ब्राउन हो चुका है, काफ़ी क्रंची लग रहा है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसी तरह हम बाकी सारे ओनियन को तल लेंगे डिप करके। अब देखिए बन के रेडी है हमारा ऑनियन रिंग या बेंगल रिंग बोल सकते हैं। अब मैं खा के टेस्ट कर रही हूँ, आप भी बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। आपको आवाज़ से पता चल गया होगा, बहुत क्रंच है।